लेके आए हैं एक मज़ेदार गेम जिसमें आप एक छोटा सिटी होगा जहाँ हम रेसिंग कर सकते हैं। और वो ऐसा गेम है जो लॉकडाउन में जो बोर होने का मतलब ही नहीं लेता है। तो मैं दिखाता हूँ ये जो गेम क्या है और कैसे खेलते और उसका रिव्यू मैं आज दिखा रहा हूँ। अगर वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करना या लाइक करना, और अगर लेटेस्ट वीडियो चाहिए तो सब्सक्राइब के बाद ऑल में बेल को टिंग प्रेस करेंगे। ओके, तो चलिए हम स्टार्ट करेंगे। पर उससे पहले मुझे पहले आपके कमेंट्स में चाहिए कि आप क्या करें इस लॉकडाउन में। कुछ खेल रहे हैं या बातें कर रहे हैं या खा रहे खाली। चलो आप देखो, ये है उस गेम का मीडिया, उसका नाम है गेम लॉफ्ट। अब धीरे धीरे ओपन होगा। और ये है उस गेम का मीन्स टाइटल पिक्चर, और उसका टाइटल आएगा धीरे धीरे। अब गेम लोड हो रहा है धीरे धीरे। अब ये उस गेम का नाम है ओवरड्राइव सिटी, और वो दिखा रहा है इनिशियलाइजिंग। अब हम 5 मिनट रुकेंगे और ये लोड हो जाएगा। आप ये ऐप को या गेम को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर सकते हैं, या अगर एप्पल फ़ोन है तो वो डाउनलोड कर सकते हैं। अगर लैपटॉप है तो लैपटॉप वर्जन का करेंगे। अगर एंड्रॉयड लैपटॉप है तो एंड्रॉयड वर्जन करना, या लैपटॉप है नॉर्मल लैपटॉप है तो आप नॉर्मली जस्ट करेंगे। जब मैं इस गेम को फर्स्ट डाउनलोड किया मुझे मज़ेदार नहीं लगा। मैंने सोचा कि ये मज़ेदार नहीं लगेगा। अब जब मैं इसको इतने दिन को खेल के आया हूँ, अब मैं लेवल 16 में हूँ। अब इसमें अपने फ्रेंड्स को भी इनवाइट कर सकते हैं या अपने सिटी को भी बना सकते हैं। अगर आप मेरे सिटी को देखना है तो इधर देख सकते हैं, मैं दिखा सकता हूँ। ये मेरा सिटी का लोगो है। जो ये मेरा सिटी का लोगो है, और ये मेरा सिटी का नाम है। और ये है सर्विसिंग सेंटर जहाँ हम सर्विस कर सकते हैं। अगर कुछ गाड़ी सर्विस करना है तो इसको प्रेस करना है, ये अपने आप ओपन हो जाता है। हाँ, तो इधर हमारे पास 4 या 5 की गाड़ी है, और ये जो इधर रिक्वायरमेंट्स है उसको हम मैन्युफैक्चर करेंगे। अगर इधर जो भी चीज़ का 0 है या रेड कलर में वो जो है उसको हम मैन्युफैक्चर करेंगे। तो मतलब जो इधर रिक्वायरमेंट्स है ना, उसको अगर हमारे पास ये जो चीज़ें हैं उसको लाना पड़ेगा इस गाड़ी को सर्विस करने के लिए। और जिस चीज़ में वो चीज़ें नहीं है उसको मैन्युफैक्चर करना है। और उसको मैन्युफैक्चर करने के लिए प्लांट्स चाहिए, जैसे बैटरी प्लांट्स या फैक्ट्री प्लांट्स से जिस गाड़ी का लोगो है और क्या मैसेज है और कितने अगर हम सर्विस करेंगे कितने कॉइन्स मिलेंगे या कितने एक्सपी का मतलब देखो, मैं जब होम को गया, ये जो लेवल 16 दिखा रहा ना, उसको हम एक्सपी बोलते हैं। ये जो एक्सपी देगा, ये जो फर्स्ट गाड़ी वो इधर ऐड हो जाएगा। और इधर में जब ये है कार सेंटर जहाँ में इधर बहुत सारी गाड़ी है, और मैं तो 6 गाड़ी अनलॉक कर दिया। पहला गाड़ी है वही जो वोल्क्सवैगन जेटा, फिर निसान स्काईलाइन 72, फिर फोर्ड फिएस्टा ST, मित्सुबिशी एक्लिप्स
एंड नेक्स्ट निसान अल्टिमा, फिर वोल्क्सवैगन का कुछ गोल्फ, GTI, क्लब स्पॉट एंड कैडिलैक डेविल। तो आपको समझना चाहिए कि ये इसका मतलब क्या है और उसका मतलब। तो मैं अगर हम स्क्रीन में देखेंगे तो इधर दिखा रहा है कुछ लेटर्स, मतलब उस लेटर्स को जब हम प्रेस करेंगे कीबोर्ड में वो ओपन हो जाएगा, उसका ओपन हो जाएगा। तो ये है मीन्स जो बिल्डिंग करना है। अगर मैं इधर प्रेस करूँगा तो जो बिल्डिंग प्लान जैसे फैक्ट्री या एक्सटीरियर पार्ट्स, इंडस्ट्रियल में वो जो नट्स और बोल्ट्स मिलता है। तो ये जो 0 दिखा रहा है वो है मनी। आप जिसे हम इंडिया में रुपीज़ यूज़ करते हैं वो मनी हम इंग्लिश में बोलते हैं। और ये है कॉइन्स, मेरे पास 1960 कॉइन्स है। और ये है कीज़, मतलब जो कीज़ है वो रेसिंग में हेल्प करता है रेस करने के लिए। तो मेरे पास ये, अगर ये कीज़ नहीं होता तो हम रेस नहीं कर सकते हैं। तो अगर आपको कीज़ चाहिए तो आपको गाड़ी को सर्विस करना है या रिवॉर्ड्स के लिए वेट करना है या कुछ मैन्युफैक्चर करके कीज़ बनाना है। और इधर ये जो दिखा रहा है ऑर्डर सिटी, इसको जब हम प्रेस करेंगे इधर लीडर बोर्ड है और मेरे दोस्त हैं ये सब, और मैं सबसे फर्स्ट पोजीशन में हूँ। और चलिए हम रेसिंग सेंटर में जाते हैं। रेसिंग सेंटर ऐसे होगा और इधर लिखा होगा कि कितना ट्रॉफीज है आपके पास। मेरे पास 261 ट्रॉफीज है। जब हम प्रेस करेंगे आपको ऐसे लेवल्स दिखेंगे। हाँ, मेरा पहला बॉस था हेनरी। अगर आप देखेंगे मैं उसका बॉस फाइट कर दिया हूँ। अब हर लेवल को करने के लिए या एक गेम को करने के लिए एक बॉस होना चाहिए। तो मेरा पहला बॉस था हेनरी। अगर आप फर्स्ट टाइम खेल रहे हैं तो आपको 2 फर्स्ट प्रैक्टिस रेस होगा। फिर लास्ट में जब 10th लेवल में आएगा वो 10th लेवल होगा बॉस फाइट। तो आप अगर बॉस फाइट में जीते तो आप आगे जाते हैं। फिर मेरा दूसरा बॉस था वो पॉलिन। फिर हम देखे हम उसमें ये जो जब बॉस हमको एक बॉस होता है जो हमको हेल्प करता है कुछ इन्फॉर्मेशन देने के लिए या कुछ कीज मारने के लिए या कुछ रेस करने के लिए। तो जब हम एक बॉस फाइट को कंप्लीट करते हैं हम दूसरे बॉस के दूसरे बॉस के पास जाते हैं। और दूसरे बॉस के जब हम बॉस फाइट करते थे, जब हम बॉस को कंप्लीट करते थे और फिर हमको वो जो नेक्स्ट मोर प्रैक्टिस रेस नहीं मिलता है, डायरेक्ट रेस हो जाता है। इसमें 3 टाइप्स के रेसेस तो है, फेस ऑफ, कैच अप, मतलब दो गाड़ियाँ, मतलब 3 या 4 गाड़ियाँ आगे होंगे, आपको उसको ओवरटेक करना है और फिर जीतना है। और टाइमर अगर टाइमर को आप पहले से ही पहुंच जाते हैं तो आपको 3 ट्रॉफी मिलते हैं। तो मैं आपको धीरे धीरे समझ रहा हूँ कि आप जब इसको फर्स्ट टाइम खेलेंगे आपको धीरे धीरे you will get to know how to play this game, what is this game and what is it for। तो हम रेसिंग सेंटर को आप देख लेंगे और फिर हम जाएंगे इधर आपको मैंने सब प्लान्स को कर सकते हैं को मैं बिल्ड कर रहा हूँ। और मेरे पास इतने सारे इंडस्ट्रियल है। अगर आपको ऐसे गाड़ी मिलेगा गिफ्ट, अगर एक गाड़ी ऊपर गिफ्ट दे रहा है तो आपको प्रेस करने से कुछ लेटर दिखेगा, क्लेम करने इधर, फिर क्लेम कर देना। फिर आपको जो मैन्युफैक्चर किया है उसको कलेक्ट करना है, जैसे मैं कलेक्ट कर रहा हूँ ऐसे। हाँ, अगर आपको फ्रेंड्स को
इनवाइट करना है तो इधर जाएंगे, इधर बॉटम में एक 3 पीपल का एक होगा, और इधर रिक्वेस्ट अगर 1 से 2 दिखा रहा है तो आपको ये जो 2 सिटी है उसको अगर विज़िट करना है तो विज़िट कर सकते हैं या नहीं। और ये मेरे फ्रेंड्स हैं तो मैं गया, ये तो छोड़ो। ये है ट्रेडिंग मार्केट। जब अगर आपको कुछ ट्रेड करना है तो आप ट्रेड कर सकते हैं या डील बना सकते हैं, और फिर कॉइन्स मिलेगा आपको। जैसे मुझे पहले इधर कॉइन्स का सिंबल दिख रहा है, मतलब मैंने डील करा था, फिर मुझे कॉइन्स मिला, मतलब प्रॉफिट। और ये असेंबली जहाँ हम उस गाड़ी को हम मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। और ये है इंडस्ट्रियल, जहाँ हम ये है बोल्ट, नटरिवेट, टर्मिनल, प्लास्टिक, तबरे एडजस्टिव, एंटी फ्रीज, एंड ये है टाइटेनियम। तो हम जाएंगे अचीवमेंट्स को। इधर हमको इधर अगर स्टार मिलेगा तो मतलब मैंने एक चूज़ किया, मैंने एक मिशन को कंप्लीट किया। देखो मैं अब जब टैप कर रहा हूँ, टैप करने से मुझे एक दिख रहा है अर्न 2000 क्रेडिट्स मुझे मिल गया। अगर इधर बहुत सारे लेवल्स के लिए अचीवमेंट्स है। हाँ, और ये बैटल प्लांट्स और ये प्लांट्स है। पहले खेलेंगे, अगर आप खेलेंगे तो आप यू कैन गेट टू नो व्हाट इज इट। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना या सब्सक्राइब करना, और बेल आइकन को प्रेस करना। अगर आपको कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट में भी बोल सकते हैं। बाय, मीट यू सून।